भी देखा है काफ़ी, पर सुकून ना ऐसा कहता मेरा मन है। पेड़ पौधों की छाया है, खेत खलियान और गांव है। ज़मीन से जुड़ा है यहाँ हर एक व्यक्ति, हर जगह लहराती खुशियों की नाव है। जहाँ के दिल में संस्कृति और संस्कार ही धड़कन है, बस्तर में गुजरा मेरा बचपन है, न जाने इस मिट्टी से ये कैसा संबंध है। बेलाडीला की पहाड़ी और चित्रकूट की धार है, बस्तर दशहरा और मड़ई त्यौहार है। सरल रहन सहन और मीठी बोली है यहाँ की, प्रकृति में बसा यहाँ हमारा संसार है। शिल्प नगरी कोंडा गांव की बात ही निराली है, झिटकू मिटकी की जोड़ी लगती कितनी प्यारी है। कलाकारों का बसेरा है यहाँ, ये मानते हैं सब और जानती दुनिया सारी है। तीरथगढ़ की हवाओं में एक मधुर सी कंपन है, बस्तर में रहकर गुजरा मेरा बचपन है, न जाने इस मिट्टी से ये कैसा संबंध है। दंतेश्वरी मैया का आशीर्वाद है सिर पर, ये नदियाँ ये लहरों की सुकून भरी कलकल, शीतल लहरों से केशकाल घाटी की भंवरें करती हैं आगमन जब आओगे इसे चढ़कर। सावन के महीने में इंद्रावती की लहरें लहराती है, पहाड़ी मैना भी हर दिन नया गीत सुनाती है। रीति रिवाजों को लेकर कैसे चलना है आगे, ये यहाँ की संस्कारों में सिखाई जाती है। जज्बातों की किताब यादगार लम्हों की दर्पण है। बस्तर में रहकर गुजरा मेरा बचपन है, न जाने इस मिट्टी से ये कैसा संबंध है। लास्ट में कहना चाहती हूँ, इस कविता के कवि यही मौजूद हैं, मिस्टर द्रोणा प्रसाद। थैंक यू द्रोणा, एंड थैंक यू ऑल ऑफ यू। थैंक यू।